हेलो। आज हम बात करेंगे फीटल डॉपलर के बारे में। क्या फीटल डॉपलर सेफ़ होता है? फर्स्टली इसमें कोई भी रेडिएशन नहीं होता। ये बेसिकली साउंड वेव्स को एम्पलीफाई करता है, जिससे हमें बच्चे की हार्ट बीट सुनाई देने लगती है। बट क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, हमें इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि ये डिवाइस हीट ना हो रही हो, क्योंकि इनके से हीट होता है तो आपके स्किन के थ्रू ये आपके बॉडी में जा सकता है एंड मे बी वो आपके बच्चे को हार्म कर सकता है। इसलिए हमें इसका यूसेज जो है वो लिमिट करना चाहिए इमरजेंसी सिचुएशन पे, या फिर जब ज़रूरत पड़ती है तब हमें यूज़ करना चाहिए। एंड इससे कभी भी डॉक्टर विजिट का रिप्लेसमेंट नहीं कंसिडर करना चाहिए हमें। नेक्स्टली इसकी ज़रूरत हमें क्यों है? अक्सर ऐसे होता है कि हमें बच्चे के मूवमेंट्स कभी कभी फील नहीं होते हैं। उस टाइम हमें बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो जाता है कि सब कुछ ठीक है क्या। तो उस टाइम पे अगर ये डिवाइस हो हमारे पास तो हम बच्चे के मूवमेंट्स, बच्चे की हार्ट बीट हम देख सकते हैं कि हाँ हार्ट रेट क्या चल रही है, और हमें उतना ज़्यादा स्ट्रेस नहीं आएगा। बेसिकली आपके जो पैनिक सिचुएशंस होते हैं उसे हटा सकते हैं हम। नेक्स्टली अगर इस मशीन को यूज़ करना है तो इसे किसके साथ यूज़ करना है? तो ये आपकी टमी में प्रॉपर्ली ग्लाइड हो, इसके लिए आपको जेल की ज़रूरत पड़ती है, या फिर अल्ट्रासाउंड जेल या फिर एलोवेरा जेल आप यूज़ कर सकते हो। जैसे ही आप इस डिवाइस को अपने टमी पे रोटेट करना शुरू करते हो तो आपको एक पॉइंट ऐसे आता है जहाँ पे आपको हार्ट बीट सुनाई देने लगती है एंड आपको हार्ट रेट डिस्प्ले भी दिख जाता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा।